दोस्तों ये लड़का इस दुकान में गैस भरवाने आता है, तभी वहाँ रखे छोट सिलेंडर से ढेर सारा सोना और कीमती आईफोन निकलता है। फिर ये लड़का दुकानदार से कहता है, भाई साहब मुझे एक सिलेंडर चाहिए। और फिर वो लड़का वो छोटा सिलेंडर दिखाते हुए कहता है, भाई साहब मुझे ये वाला सिलेंडर चाहिए। फिर दुकानदार कहता है, ये सिलेंडर तो शेख का बेटा रख के गया है, ये शेख साला जितना अमीर है उतना ही कंजूस भी है, कमीने ने कबाड़ में बेचने के लिए दिया होगा। फिर वो लड़का उस सिलेंडर को खरीद लेता है और उसे लेकर चला जाता है। और कुछ देर बाद शेख अपना सिलेंडर लेने आता है। तब दुकानदार कहता है, मैंने तो वो सिलेंडर बेच दिया। फिर ये कहता है, अरे उस सिलेंडर में मेरा बहुत कीमती सामान था जो कि मेरे घर में इनकम टैक्स पड़ने से मैंने छुपाया था। और फिर उन लोगों के साथ क्या होता है, लेकिन उससे पहले जय श्री राम का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेंगे। और अंत में वही लड़का इनकम टैक्स वाला था।